Good evening, friends. In today's second panel discussion, I welcome you all the participants of this MSME Conclave, as well as all the awardees of this GERA Award, who are waiting to receive the award with the hands of our dignitaries of industries present here, and our Minister of Industries, Government Rajasthan, Mr. Meena, is also joining us shortly. So, before he comes, and we just start another second panel discussion, in which we will ask some questions from the panelists here. I am fortunate here to have in our panel Mr. Rajiv Arora ji, who is the President of Federation of Rajasthan Exporters. And we also have in the panel Shri K.L. Jain Saab, who is the legend of this industry and Honorary Secretary of Rajasthan Chamber of Commerce and Industry. We also have the presence of Executive President of Federation of Rajasthan Trade and Industry, Chandra Prakash ji. Sir, I welcome you all in this program, sir. Let's come to the question, sir. This program is being organized by the City Live. We deliver with the dialogues, and this is MSME Conclave and GERA. My first question in this program to Rajiv Arora, sir. Sir, the size of economy in India, if we consider that India is the largest democratic country of the world, the size of economy with which we are growing, or I can say rapidly growing since last many years, how you see the last 5 years in Indian economy, especially in the economy of Rajasthan? What positive things have been done with the industries? What new things have been implemented in industries? And how you perceive the future of industries now in the present economic scenario, sir? See, we all know that India is one of the fastest growing economy in the world, and last 15-20 years we should see, you know, it was growing with the 9%-10% GDP growth was there. Recently we see a little bit slowdown, and that can be due to international conditions. If we go to Europe, go to US, because I travel a lot because of my business and participating in different trade fairs and seminars and exhibitions, the world economy is, I think, going to a transition period. And when we talk about Rajasthan, we have a very peculiar geographical situation on Indian map. It's a landlocked state. We don't have any ports in Rajasthan like you have in Maharashtra or Andhra Pradesh. They have this advantage that they can export things from there directly. But the people of Rajasthan, they are very hardworking, and they make their name around the world because of their hardworking attitude. They went to Calcutta and made big empires. Last few years, every government, whether it's government led by Congress party or other party, they always try, people should come here and they should start more and more business, industry, whatever they can do, maybe invest in the power sector. But fortunately, unfortunately, things did not materialize the way we wanted. Because I was telling you this geographical condition, we had a scarcity of water, electricity. We are very good now in producing a lot of electricity now. But the important thing is the land is so expensive. Pathak Saab is sitting here. The rate for the industry, the electrical rate is very, very high. If you want to compete with, say, Madhya Pradesh or Gujarat, we will have to give a similar platform to our industrialist entrepreneurs to work. The new MSME scheme, which is just announced by the government, Mr. Pathak was also instrumental, I think this is a path breaking, it is a very, very important scheme, and this will be adopted by other states, you will see in few months, because if for 3 years, if there is no inspection and if you follow all the norms and start your work, you cannot complain that I have to go to 20 different departments to take permission. So I think that things are
changing in a different way we are doing. There's problem with Viscatic solar energy units. They stopped working. There was wind energy, the crying in Bagmer, Jaisalmer, because of different reasons. That's all also not doing very well. But I see a very big hope with this war between China and USA. The tariff war can give lot of opportunity for industries in India. India can become a manufacturing hub, and especially in Rajasthan, we should concentrate on MSME sector, the small sector, especially in the field of textile, handicrafts, jewelry, carpet making, and this is going to be a great scope. So you see a lot of scopes are there in Indian economy as well as Rajasthan economy in future. Definitely. And accordingly, the government should also work to implement these things. Jain sir, next question mera aapke liye hai, sir. Jaisa Rajiv sahab ne abhi farmaya ki jo economy hai, bahut sare reason aise rahe jis speed se boost up hona chahiye tha nahi ho payi. To aapko kya lagta hai ki jo government ki schemes hai, we also have the representative here of the central government and honorable Patak sahab from state government. To government ki jo schemes hai, kya wo sufficient hai MSME ke liye? या फिर स्कीम तो सफिशिएंट है, उनका इम्प्लीमेंटेशन उस तरीके से जैसा होना चाहिए था वो नहीं हो पाया. क्या सर आपके विचार हैं इस बारे में? देखिए, मैं पाठक साहब को फॉलो करूंगा. उन्होंने सारे डायलॉग हिंदी में बात किए, मैं भी आपसे हिंदी में बात करूंगा. कुछ प्रश्न भी आपने मेरे से हिंदी में किए. देखिए, जहां तक पॉलिसी नीतियों का प्रश्न है, नीतियां वी हैव द प्रेजेंस ऑफ ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज प्रसादीलाल मीना जी हियर. Please welcome Honorable Minister sir. Sir, we request you to kindly join on the dais, sir. Straight forward, sir. Please. Sir, आइए please. एक बार जोरदार तालियां बजा के सब लोग स्वागत करें हमारे राजस्थान के आदरणीय उद्योग मंत्री श्री प्रसादीलाल जी मीना जी का. सर, लेट अस वेलकम श्री प्रसादीलाल मीना, मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान. लेट्स हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम. थैंक यू सर फॉर ज्वाइनिंग अस. फ्लोरल ग्रीटिंग्स टू मिस्टर प्रसादीलाल मीना. लेट्स हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज अगेन. थैंक यू. थैंक यू. आपने पूछा था कि सरकार की नीतियां बनती हैं, नीतियां आपकी खामियां क्या है, इम्प्लीमेंटेशन में कमी होती है. देखिए, सरकार की नीतियां सकारात्मक सोच के आधार पर बनती है जी, जमीनी हकीकत को देख करके बनती है, चाहे केंद्र सरकार की हो चाहे राज्य सरकार की हो. केंद्र सरकार राज्य सरकारों से फीडबैक लेती है जी, लेकिन उसमें जो गति आनी चाहिए उसके प्रक्रिया में, प्रक्रिया के साथ साथ उसके इम्प्लीमेंटेशन में, वहाँ जैसा मैं अभी बात कर रहा था, पाठक साहब के इशारा करते हुए बता रहा हूँ, मोर जैसे है, मोर के जो मुख है, सर है, बहुत सुंदर लगता, लेकिन पाँव पे जाते हुए देखते हुए वह स्वयं भी उसको दुख होता है. तो नीचे के तबके को उतना अवेयर करने की बात और इतनी उनके अंदर जहन में जज्बा पैदा करने की आवश्यकता है कि पेपर इज प्लेस बिलो फॉर सच एंड सच, दिस कैन बी गिवन, दिस कैन नॉट बी गिवन. फिर उसके बाद सेक्शन ऑफिसर, फिर अंडर सेक्रेटरी, फिर डिप्टी सेक्रेटरी, फिर वो जो चैनल्स हैं, ये चैनल्स हम जब तक खत्म नहीं करेंगे तब तक जो हमारी मंशा है वो मंशा पूरी नहीं होगी जी. एक ने अनेकानेक उदाहरण है, मैं सौभाग्यशाली हूँ, 12 मुख्यमंत्रियों को मैंने देखा अपने जीवन में, हर एक का अपना अपना नियत बिल्कुल राजस्थान को ऊंचा उठाने के रही है जी. लेकिन नीतियां भी उसी अनुरूप बनती हैं, लेकिन उनके इम्प्लीमेंटेशन में जब तक के नीचे के लेवल के आदमियों को आप तैयार नहीं करें, उनके अंदर भी वही भावना जब तक नहीं आ जाए, और एक सुबह 9 बजे आना और 6 बजे जाना, 12 बजे कलम बंद कर देना,
कैंटीन में जाना, ये कल्चर जो हमारा बन गया लिथार्जी वाला कल्चर, इस लिथार्जी वाले कल्चर को उतारना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है साहब, आपका कहना जी, आपका कहना बिल्कुल ठीक है कि जो नीतियां हैं सरकार की, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, हमेशा इंडस्ट्रीज के फेवर में ही रही है, उसका इम्प्लीमेंटेशन अगर सही तरीके से हो जाए। मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जैसे अभी आपने इकोनॉमी के बारे में जी, आपने अभी केंद्रीय बजट देखा होगा जी, भारत सरकार ने मंशा 5 ट्रिलियन इकोनॉमी जी हमारे भारत की बने, 3 ट्रिलियन इकोनॉमी में हम ऑलरेडी हैं। रोजाना आप अखबार में पढ़ते होंगे बैंकों के बराबर रिजर्व बैंक रेटें घटाता जा रहा जी। आपने देखा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लाने के लिए जो बाधाएं थी उनको भी आज सीतारमन जी का आपने स्टेटमेंट देखा होगा CIA की मीटिंग में जी। तो उन्होंने कहा कॉर्पोरेट सेक्टर को भी धीरे धीरे 25% की टैक्स रेट पे ले आएंगे। ये सब प्रयास जो इक्विटी पार्टिसिपेशन है उसमें अंदर भी जो सोर्स पूछा जाता था उसमें भी डील देने की बात कर रहे हैं। जो परचेज ऑर्गेनाइजेशन की बात जो कर रहे थे, FDI में रिटेल सेक्टर में आएगी, होलसेल सेक्टर में आएगी, उसमें भी रिलैक्सेशन कर रहे हैं, सोर्सिंग को बजाय एक्सपोर्ट से जोड़ने की बात भी जी, जी। ये सब इस बात को इंगित करती है भारत आज उन्नत भारत के हिसाब से बनने के लिए। बिल्कुल ठीक है सर, धन्यवाद। जब वो हमारी मंशा है, उस मंशा के अनुरूप अगर हम सब अपना दृढ़ संकल्प के साथ अगर काम करते हैं तो निश्चित तौर पर चाहे पर्यावरण का मामला हो चाहे MSME का भी, आपको बता, हाफ हार्टेड अप्रोच हमारी होती है। MSME एंटरप्राइज डेवलपमेंट एक्ट है, पाठक साहब जानते हैं, फैसिलिटेशन कमेटी है। I'm sorry to interrupt, but I would also like to request Dr. K.K. Pathak to join this session, please, again. Sir, please. Sir, we are short of the time, Jain sahab. So, my next question is from, इससे पहले कि हम लोग सब मंत्री जी को सुने और इसके लिए हम सब लोग आज साथ में बैठे भी हैं, हमारे 40 के एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट हैं चंद्र प्रकाश जी। सर, एक प्रश्न मैं आपसे लेना चाहूँगा कि नोटबंदी और GST, उसके बाद आप क्या प्रभाव देखते हैं अर्थव्यवस्था पे, अनुकूल या प्रतिकूल, और कैसे राजस्थान ने उसको फेस किया और कैसे वो चैलेंजेस को स्वीकार करके आगे बढ़ा राजस्थान? बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा साहब। मैं निवेदन करूंगा कि नोटबंदी का असर तो हर व्यक्ति के चेहरे पे ही देखा जा सकता है, आज की स्थिति में हर व्यापारी के चेहरे पे देखा जा सकता है। बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया नोटबंदी ने अपने ट्रेड और इंडस्ट्रीज को, दोनों को। नोटबंदी से पहले इकोनॉमी काफ़ी अच्छी बूस्ट कर रही थी, मतलब एक अच्छा हौसला इंडस्ट्री और ट्रेड में देखने को मिल रहा था, कंजम्पशन भी बहुत अच्छा हो रहा था, सब कुछ अच्छा। नोटबंदी के बाद एकदम जो इकोनॉमी का जो एकदम डाउनफॉल आया है वो आज तक भी व्यापारियों में और इंडस्ट्रीज में देखने को मिल रहा है। MSME की काफ़ी इकाइयाँ बंद हो रही हैं और ट्रेडर्स को भी नोटबंदी के बाद में आज की तारीख में जो उसका जानकारी उसके ऊपर है उसकी इतनी जानकारी अभी इकोनॉमी के बारे में यहाँ का जो राजस्थान का इंडस्ट्रियल ट्रेडर्स है वो बहुत ज़्यादा बहुत पढ़ा लिखा नहीं है। वो अपने व्यापार में एक्सपर्ट तो है लेकिन वो आज की नई टेक्नोलॉजी और ग्लोबलाइजेशन में जो आज डेवलपमेंट हो रहा है उतना नहीं जानता। तो उस सब का जो असर पड़ रहा था उसके साथ नोटबंदी पर उसे बहुत बड़ी मार पड़ी है और साथ में GST। अब जाके धीरे धीरे व्यापारी GST में हैबिचुअल होने लगा है, 2 साल तो उसको GST को समझने में और अपने आप को सेट करने में लग गया और उसकी इतनी फॉर्मेलिटीज़ आ गई कि वो अकेला जो व्यापार करता था उसके को बहुत ज़्यादा सेटअप बड़े नहीं होते थे। नोटबंदी के बाद एकदम खर्चों में भी बहुत ज़्यादा इनकम कम हो गई और खर्चे बढ़ गए और उसके बाद में GST की मार, तो उसमें एकदम फंस गया व्यापारी। तो उसका असर आज की तारीख में अब देखने को बहुत ज़्यादा मिल रहा है। आप बाज़ार में देखोगे तो व्यापार एकदम जैसे कोई रुका हुआ सा है। इस समय मैं अपेक्षा करूंगा कि अपने मिनिस्टर साहब विराज रहे हैं, मंत्री साहब, कि व्यापारियों को कुछ अलग से इस समय कुछ ऐसी छोटे व्यापारियों को कुछ अलग से ऐसी सुविधाएं दी जाए। छोटे इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं MSME के, वो काफ़ी उद्योग धंधे बंद हो रहे हैं, काफ़ी खत्म हो रहे हैं, तो उनको किसी तरह से भी सर्वाइव करने का मौका दिया जाए, कुछ स्कीम दी जाए, कुछ उनको छूटें प्रदान की जाए जिससे इस माहौल में वो सर्वाइव। बिल्कुल ठीक साहब, आपने फरमाया कि नोटबंदी और GST के बाद से जो इंडस्ट्री की ग्रोथ कहीं रुक सी गई थी वो धीरे धीरे वापस से फेज में आने लगी है, प्रभाव अभी दिख रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा बट हाँ अभी टाइम लगेगा। सबको ऐसा लगता है कि कुछ समय बाद भारत जो एक डेवलपिंग विकासशील कंट्री है वो शायद इस फेज से वापस निकल के और एक डेवलप कंट्री बन पाए, ऐसे सबका मानना और सोचना है। मित्रों, हमारे बीच में आदरणीय मंत्री जी प्रसादीलाल मीणा जी हैं, मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान। सर, जैसे कि सब लोगों ने बताया कि MSME की बहुत सारी स्कीम चल रही है, सरकार ने निकाली है सर,
हाल ही में हम सब लोगों को बताया सर कि राजस्थान सरकार ने एमएसएमई के लिए एक नई स्कीम लॉन्च करी है आपने, जिसमें शायद 3 साल तक किसी भी एंटरप्रेन्योर को एक केवल ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना है, उसके अलावा कोई रजिस्ट्रेशन नहीं कराना। तो पहली बार तो सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा एक बार जोरदार तालियां बजाएं इस तरह की स्कीम्स जो मंत्री जी लेकर आए हैं राजस्थान सरकार में, और सरकार में सर शायद पूरे भारत में पहली बार ऐसी कोई स्कीम आई है सर। थोड़ा सा सर आप अवगत कराएं एक बार इंडस्ट्रीज को इसके बारे में सर। अभी हाल ही में आए सरकार ने एमएसएमई को प्रोत्साहित करने के लिए ज्यादा से ज्यादा प्रदेश में उद्योग धंधे लगे, निवेश करने वाले को कठिनाई नहीं हो, सरकारी ब्यूरोक्रेसी से उनका जो जिस तरह का वर्ताव है वो वर्ताव नहीं हो, समय नहीं लगे, इंडस्ट्रीज समय पर लग जाए, और सरकार चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा निवेश हो, उसके लिए हम नया एक्ट लेकर आए हैं। हमने मार्च में उसका ऑर्डिनेंस जारी किया था और अभी विधानसभा के सत्र में हमने उसको कानून का रूप दे दिया। हम चाहते हैं व्यापारियों के सामने जो कठिनाई आती है माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस चीज़ को दूर करने के लिए ऑर्डिनेंस लाए। कांग्रेस के जन घोषणा पत्र में भी छोटे उद्योगों को प्रोत्साहन करने के लिए एमएसएमई एक्ट लाकर हमने कानून का रूप दे दिया और पूरे देश में हमारी सरकार पहली सरकार है जो इस तरह का कानून लेकर आई कि जिस दिन आप अपना इंडस्ट्री लगाने का डिक्लेरेशन देंगे, उद्योग मित्र जो हमारा पोर्टल है उस पर उसी दिन आपको उसकी परमिशन मिल जाएगी। 2-3 साल से जो बहुत सारे मामले अटके हुए थे हमारा पोर्टल माननीय मुख्यमंत्री जी ने शुरू किया, उस दिन से लेकर अब तक 1200 करीब इंडस्ट्रीज को परमिशन मिल चुकी। और सबसे बड़ी बात यह है 3 साल तक नो कन्वर्जन, नो इंस्पेक्शन, किसी तरह की कोई बिना बाधा के आप अपने इंडस्ट्री लगाओ, 3 साल तक चलाओ, 3 साल के बाद निवेश इंडस्ट्रीज का आप 6 महीने के अंदर परमिशन ले लो। जब आपकी इंडस्ट्रीज अच्छी चल जाएगी तो परमिशन में भी आपको कोई कठिनाई नहीं आएगी। इस तरह का देश में पहला कानून और इस एमएसएमई एक्ट के लिए आपको और भी ज़्यादा आश्चर्य होगा माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो बजट पेश किया। पहले एमएसएमई को पिछली सरकार 25 लाख तक भी अनुदान देती थी ब्याज इंटरेस्ट को बैंक को 25 लाख तक का, माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस सीमा को बढ़ाकर 10 करोड़ तक किया है और पिछले 4 साल में केवल 2 करोड़ का अनुदान दिया था पिछली सरकार ने, और इस सरकार ने अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने बजट में हर साल 50 करोड़ का अनुदान का प्रावधान रखा है। 5 साल का अभी अनाउंस कर दिया 250 करोड़ कर दिया, कहाँ 2 करोड़ 4 साल में, कहाँ 250 करोड़। इससे लगता है सरकार का मन उद्योग लगाने में, उद्योगपतियों को प्रोत्साहित करने में, बेरोजगारी की समस्या को दूर करने में, प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था को ठीक करने में इस तरह का जो बजट का प्रावधान किया है मेरे ख्याल से अब तक किसी भी सरकार ने देश में नहीं किया है। हम चाहते हैं प्रदेश में ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग लगे, इसलिए हम कानून लेकर आए। दूसरे प्रदेश की सरकारों ने हमारे काम इसका एमएसएमई एक्ट का अध्ययन किया है, प्रतियां मंगवाई है। हम चाहते हैं आज सरकार का दृष्टिकोण साफ है, माननीय मुख्यमंत्री जी का साफ है कि हमारे निवेशक राजस्थान में निवेश करें और इस तरह का वातावरण बने जिससे ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर उद्योग लगाने का निवेश हो, बड़े उद्योगों में भी, छोटे में भी, लघु में भी, सबको हम प्रोत्साहित करेंगे। और अभी हमारा रिप्स आ रहा है उसमें और भी प्रावधान अभी माननीय मुख्यमंत्री जी को बना के भेजा है हमारे अधिकारियों ने, आपको उसकी जब आएगी तभी आप देखना कि उसमें भी बहुत सारे इंडस्ट्री लगाने वालों को बहुत सारे प्रोत्साहन करने की हमने नई स्कीम डाली। नई औद्योगिक नीति भी हमारी बहुत जल्दी आने वाली है, शायद इसी महीने में आ जाएगी। अभी हमारी सरकार बनने के बाद औद्योगिक सलाहकार समिति बनी थी 2010 में, उसकी कोई मीटिंग नहीं हुई बीच में, हमने पहली बार मीटिंग अभी मार्च में या अभी बुलाई, पिछले महीने आप सबको बुलाया, और हमारी औद्योगिक नीति आएगी, आप सबको एक बार बुलाकर आपके सबके विचार और आपके सुझाव उसमें शामिल करेंगे, जिससे लगेगा आपके साथ लेकर, उद्योगपतियों को साथ लेकर ही हम उद्योग धंधों में आगे बढ़ सकते हैं।
इस तरह का सरकार का मन है, पॉजिटिव है, आप बेफिक्र होकर अपनी इंडस्ट्री लगाने का काम करें, सरकार आपके साथ। धन्यवाद सर। जैसा कि आदरणीय मंत्री जी ने बताया कि सरकार उद्योग धंधों को लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और सरकार चाहती है ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग धंधे राजस्थान में लगे, और जो भी बाधाएं इसमें आ रही है सरकार उद्योगपतियों के और एसोसिएशन के साथ में मिलकर उन बाधाओं को दूर करने का प्रयास कर रही है और आगे भी करेगी। और हम सबका मानना है कि अगर इसी स्पीड से गवर्नमेंट काम करती रहेगी तो वो दिन दूर नहीं जब राजस्थान भी पूरे देश के अग्रणी उद्योग वाले राज्यों में शामिल होगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप सब लोगों का, आप इस पैनल डिस्कशन में शामिल हुए, और इसके बाद हम लोगों का एक अवार्ड प्रोग्राम है। क्वेश्चन सर हम लोग बाद में लेंगे, वी आर शॉर्ट ऑफ द टाइम, हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे क्वेश्चन का। सर नेक्स्ट जो प्रोग्राम है सर, हमने एक उद्योगपतियों का एक अवार्ड प्रोग्राम रखा है सर, गेरा अवार्ड 2019, ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप रिकॉग्निशन अवार्ड 2019। इसमें सर दो कैटेगरीज हमारी हैं, एक तो जो लैंडमार्क इंडस्ट्रीज हैं जो 20-30-50 साल चलती हुई आ रही है, जिन्होंने एक लैंडमार्क एस्टेब्लिश किया है सर, उनको हम लोग कुछ अवार्ड दे रहे हैं सर, और कुछ अवार्ड हम लोग दे रहे हैं जो नई इंडस्ट्रीज है, एमएसएमई है, जिन्होंने अपने सेगमेंट में बहुत नाम रोशन किया, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, चाहे सर्विस सेक्टर हो, चाहे प्रोफेशनल हो। और लैंडमार्क को इंडस्ट्री को अवार्ड इसलिए दे रहे हैं ताकि वो लोग प्रेरित हो।